बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नन्हीज़ किचन। तो आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ चिकन कढ़ाई। बहुत सारे चिकन कढ़ाई के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि चिकन, और उसके बाद मैंने बना के रखा हुआ है टमाटो पेस्ट। ये 5 से 6 टमाटरों का है। और उसके बाद इसमें इस्तेमाल होना है अदरक और लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने पहले ही बना के रख लिया हुआ है। उसके साथ नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे, और मिर्च क्योंकि हमारे घर में थोड़ी ज़्यादा खाई जाती है तो इसलिए मैंने 1 से 1.5 चम्मच सुरख मिर्च का लिया है, और आधी चम्मच हल्दी के लिए 1 से 1.5 चम्मच ही मैंने खुश्क धनिया का लिया है, और आधी से भी कम चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है। ये पिसा हुआ नहीं है, ये साबुत ज़ीरा है, सफ़ेद ज़ीरा। और इसके अलावा सब्ज़ मिर्चें हैं और थोड़ी सी कसूरी मेथी और 2 लौंग। तो आइए अब हम शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। आग हम चला लेते हैं चूल्हे में, और उसके बाद हम लोग इसमें ऑयल डालते हैं अपनी कढ़ाई में। मैं सीज़न कैनोला यूज़ करती हूँ और पिछले तकरीबन 16 सालों से यूज़ कर रही हूँ, और ये बहुत ही अच्छा ऑयल है, आप लोग भी यूज़ करें। कढ़ाई में क्योंकि थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डाला जाता है, क्योंकि कढ़ाई अच्छी लगती ही ऑयल के साथ है। अभी हम इसमें शामिल कर लेते हैं, ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर हम इसमें शामिल करते हैं लहसुन और अदरक का पेस्ट। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत जल्दी बन जाने वाला है, क्योंकि मेरे घर में बॉयज़ ही हैं, मेरे 3 बेटे हैं, तो हमारे घर में लड़की कोई नहीं है। इसलिए मैं इनको ऐसी चीज़ें बनाना सिखाती हूँ जो आसान भी हों, और अगर कभी मैं घर में ना हूँ तो ये आसानी से ख़ुद भी बना सकें। और बाहर की चीज़ क्योंकि मुझे पसंद नहीं है खिलाना इनको, इसलिए मैं कहती हूँ कि ये घर में कोई ना कोई चीज़ बना के खा सकें। हमारा लहसुन और अदरक का पेस्ट आप देखते हैं कि ये ब्राउन होना शुरू हो गया है तकरीबन। हमारा लहसुन और अदरक का पेस्ट ब्राउन हो चुका है। अभी हम चूल्हे का फ्लेम कम करते हैं और इसमें हम शामिल करते हैं अपना चिकन। चिकन ज़रा एहतियात से इस्तेमाल कीजिएगा, कुछ भी नहीं होगा। ऊपर से अगर बहुत ऊपर से ऐसे करके डालेंगे तो ये उछलेगा और आपको जला भी सकता है, इसलिए बिल्कुल नज़दीक से भी डालेंगे तो इसमें आपको कोई मसला नहीं होने लगा। आप देखें, हमने अपना चिकन इसमें शामिल कर दिया है, और इसको हम थोड़ा सा हिला के थोड़ा सा ब्राउन होने के लिए छोड़ेंगे, जब तक कि ये चिकन अपना रंग बदल ले और थोड़ा सा ये भी ब्राउन हो जाए। ये देखिए हमारे चिकन का कलर चेंज हो चुका है, और इसमें ऑयल मैंने पहले ऐसे ही डाल दिया था तो वो थोड़ा ज़्यादा हो गया था। मैंने इसमें से ऑयल चम्मच की मदद से निकाल दिया है, और अब इसमें आप देख सकते हैं कि इतना तो ऑयल होना ही चाहिए, क्योंकि जो कढ़ाई है मैंने आपको पहले भी बताया कि ऑयल में ज़्यादा अच्छी बनती है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हो गया था इसलिए मैंने थोड़ा सा कम कर दिया है। अब इस का रंग देखें आप, इस चिकन का थोड़ा सा भूनने के बाद, और जो टमाटर और अदरक का पेस्ट था वो भी इसमें थोड़ा सा मिक्स हो गया है। अभी हम इसमें डालेंगे अपने मसाले, और मसालों में है सबसे पहले जो चीज़ मैं डालना चाहूँगी वो है सब्ज़ मिर्च, और उसके बाद हम सारे मसाले इकट्ठे भी डाल सकते हैं। अगर आप इकट्ठे डालना चाहते हैं तो इकट्ठे भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें हल्दी थोड़ी देर पहले शामिल करूँगी ताकि वो पक के तैयार हो जाए, पक जाए और उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अभी आप देखें कि हल्दी मैंने डाली है और इसको मिक्स किया है, तो इसका रंग थोड़ा सा चेंज हो गया है। आप इसको अगर टमाटर ना डालना चाहें तो टमाटर के बगैर आप दही भी डाल के बना सकते हैं, और वो भी बहुत अच्छी बनती है। मैं किसी दिन वो भी बनाऊंगी, दही वाली। और ये अभी आप देखें इसका कलर बहुत अच्छा कलर आ गया, और इसके कच्चेपन की जो खुशबू थी वो बदल के एक अच्छी सी खुशबू में बदल गई है। अभी हम इसमें अपने टमाटर शामिल कर रहे हैं। टमाटर जितने सुर्ख रंग के इसमें आप डालेंगे
इसका कलर इतना ही अच्छा आएगा। अब टमाटर मिक्स करके मैंने इसको कढ़ाई को भी मिक्स कर लिया है। और इस जगह पे हम अपने बाकी मसाले भी ऐड कर देंगे, जिसमें है नमक, उसके बाद है सुरख मिर्च। मेरे बच्चे मुझे कह रहे हैं कि आप इसमें थोड़े से इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ करें, लेकिन क्योंकि हम लोग तो देसी लोग हैं इसलिए वो थोड़ा सा अजीब भी लगता है, लेकिन फिर भी कोई ना कोई लफ्ज़ तो आ ही जाता है, तो कभी ठीक और कभी गलत, तो इसलिए। और यहाँ पे मैं इसमें आपको बता दूँ कि ये मैंने 2 लौंग शामिल किए हैं जो मैं अभी इसमें डाल दूँगी। और उसके अलावा मेरे पास कुटी हुई काली मिर्च है, जो वो भी मैं 1/4 टीस्पून इसमें डालूँगी। और अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इसको फिर पकने के लिए छोड़ देंगे। अभी यहाँ पे मैं इसको ढक्कन लगा के थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देती हूँ, ताकि ये अच्छे तरीके से गल जाए। और फिर उसके बाद हम इसको भूनेंगे और इसमें अपने बाकी मसाले शामिल करेंगे और फिर आपको दिखाते हैं कि हमारी कढ़ाई कैसे बनी है। ढक्कन हम उठाते हैं और आप देखें कि ये मसाला इसका तैयार हो चुका है, क्योंकि इसका ऑयल सारा ऊपर आ गया है और ये तकरीबन हमारी कढ़ाई जो है वो गल चुकी है। और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया गया। और चिकन हमारा देखें कैसा खूबसूरत कलर का आया है और ये यकीनन इंशाल्लाह खाने में भी मज़ेदार होगा। और यहाँ पे हम इसमें शामिल करेंगे अपने बाकी मसाले जो रह गए थे, जिनमें है धनिया और उसके साथ है थोड़ी सी कसूरी मेथी, ये हम इसमें डालेंगे। आप देखें कि हमारी कढ़ाई पक के तैयार हो चुकी है। और अब हम गार्निशिंग के लिए इसमें सब्ज़ धनिया डाल देंगे। आप भी ट्राई कीजिए और बनाइए और खाइए और फिर मुझे बताइएगा अपने कमेंट्स में कि कढ़ाई कैसी बनी है, क्योंकि मुझे तो देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।